आज का व्लॉग है रूबी का कंटिन्यूएशन। लास्ट व्लॉग में बहुत सारे व्यूज आए थे तो उसका लिंक जो है ना मैं कैप्शन में ऐड करूंगी। आपने अगर देखा नहीं तो देख सकते हो। हम गए थे रूबी को मिलने के लिए और वहां पर पहुंचते इसके इतने कंप्लेंट सुनने को मिले। इसने वहां के फर्नीचर्स डिस्ट्रॉय किए। मैंने तो सुना उनको 6,000 खर्चा करना पड़ा क्योंकि इसने सोफा की वाट लगा दी। रूबी जहाँ पर भी जाती है बचपन से इसका काम है कि वो निशाना छोड़ कर ही आती है, कुछ ना कुछ करके ही आती है। मेरे घर पे भी पेंट कुछ गए हुए हैं, फर्नीचर्स में इसके स्क्रैचेस हैं। रूबी एक्चुअली बहुत ज़्यादा मैच्योर्ड है बट उसमें जो बचपना है ना, मस्ती कोर है, वो कभी नहीं सुधरेगी। वो घर पे एंट्री करते ही इसने उसका फेवरेट बेले रब पूछा। इतने मज़े से एंजॉय करते हैं ना बेले रब। ये आगे का वीडियो में नेक्स्ट व्लॉग में अपलोड करेंगी वरना बहुत लंबा होगा।